स्टेशन मास्टर लक्सर को एक ज्ञापन देकर कहा है कि जो हमारी रुकी पैसेंजर ट्रेनें हैं, जो कोरोना काल से बंद हुई थी, उनको दोबारा चलाने के लिए कहा है। हम कई दिन से प्रशासन को कह रहे, रेल मंत्रालय को, डीआरएम साहब को, रेल स्टेशन मास्टर, कई जनों को कह चुके, अब तक कोई हमारी सुनवाई नहीं हो रही है। आज हमने एक ज्ञापन दिया स्टेशन मास्टर लक्सर को। ये कहते हैं हम आगे डीआरएम साहब को भिजवाएंगे। अगर ऐसा हमारी ट्रेनें नहीं चलती और आगे कोई कार्रवाई नहीं होती तो आने वाले 31 अक्टूबर को हम भूख हड़ताल पर रेलवे स्टेशन लक्सर पर धरना देंगे, अनिश्चितकालीन।